Precaution: use only sketch pen for color. Treatment should be taken for 4 hours once a day. Patients should not stop their medicines immediately. Ladies should not treat themselves by pregnancy and periodic cycle. After treatment, if there is irritation, remove the color. नमस्कार दर्शकों, मैं हूं केतन चावड़ा। आपका स्वागत है कलर थेरेपी में। अगर आपको कफ का प्रॉब्लम है तो इसके लिए आपको 2 कलर की स्केच पेन्स लेनी है, एक ब्लू और एक ब्राउन। ब्लू कलर की स्केच पेन से आपके लेफ्ट हैंड साइड पे फर्स्ट फिंगर में यहाँ पे एक डॉट करना है। फिर ब्राउन कलर की स्केच पेन से फर्स्ट फिंगर में ही यहाँ पे एक डॉट करना है और मिडिल फिंगर में यहाँ पे 2 डॉट्स करने हैं। धन्यवाद।